नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग को नहीं एबे आसला एक बड़ खबर। बंगोपसागर रे सृष्टि है लघुचाप क्षेत्र। मयूरभंज जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी। तेबे कौन रही अपडेट टी जानिबा संपूर्ण डिटेल्स रे सेतिपई भिडियोटी को शेष जाए देखिबा सहित आम चैनल नुआ थिले सब्सक्राइब करी पाखर थिबा घंटी चिन्ह को दबाई दियंतु जाद्वारा एभली नुआ नुआ वीडियो आपण सर्वप्रथमे देखिबाकू पाई परिबे। तेबे चलंतु डेर न करी भिडियोटी को स्टार्ट करिबा। बंगोपसागर रे सृष्टि है लघुचाप क्षेत्र। गतकाली सृष्टि होइतिबा घूर्णिबलय प्रभाव में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछि। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर पार्श्ववर्ती पश्चिमबंग और बांग्लादेश उपकूल में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछि। यह आगामी 2 दिन जाए धीरे धीरे पश्चिम रु उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी उत्तर ओडिशा और पश्चिमबंग आड़कू मुहाइब। लघुचाप प्रभाव में आसंता 4 तारिख जाए राज्यर विभिन्न अंचल में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा संभावना रही। आज प्रबल रु अति प्रबल वर्षा पाई मयूरभंज जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि। प्रबल वर्षा पाई बालेश्वर और भद्रक जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। जुलाई 1 तारिख पर्यंत समुद्र मध्य को न जिबाकू मत्स्यजीवी को बारण करा जायछि। तेबे दर्शक बंधु यह पाणीपाग को नहीं संपूर्ण डिटेल्स जहाँ आपण माने वीडियो रे जानिबाकू पाइले। वीडियोटी भल लगी गोटे लाइक करदेवे। आम चैनल नुआ थिले सब्सक्राइब करी पाखर थिबा घंटी चिन्ह को दबाई देवे।